औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक फार्म हाउस आता है हमारे पास 1 एकड़ का। 1 एकड़ का फार्म हाउस है जमील मेमन सोसाइटी में। ये माशाल्लाह 1 एकड़ का फार्म हाउस कंप्लीट बना हुआ है, कंप्लीट मतलब हर चीज़ इसमें लगी हुई है, सोलर सिस्टम लगा हुआ है, हर चीज़ बिल्कुल ओके है। ये बेचने के लिए आया है और जल्दी बेचना है इसको। अगर आपको या आपको किसी जाने वाले को चाहिए तो मुझसे रब्ता करें। तो ये हमारे नंबर नीचे लिखे हुए हैं, तो काइंडली मुझे बताएं, तो आपको विज़िट भी कराते हैं और इंशाअल्लाह ताला इस पे बात करते हैं। शहाब सिद्दीकी, दारुस्सलाम एंटरप्राइजेस, जज़ाकल्लाह।